12 बजे आकर ठीक है। अब आपके पास हमेशा हम लोग है ना चिकन लेते हैं, एकदम ताज़ा रहता है, एकदम फ्रेश रहता है, बहुत अच्छा है। लेकिन कभी भी आया तो हम जितना बार कम से कम आपके पास 10 साल से ले रहा हूँ, लेकिन बहुत बढ़िया है, टेस्टी है। लेकिन वैसे ही फ्रेश काट के, लेकिन आपका कस्टमर्स को अच्छा चिकन खिलाए दे दीजिए। लेकिन आप चिकन से हम लोग बहुत काफ़ी खुश है, बहुत अच्छा लगा। वैसे ही आप सेवा करते रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, थैंक्स। किलो 200 पीस है क्या? अच्छा, लेकिन पूरा लेग पीस सेट दीजिए। ठीक ठीक, अच्छा वाला है क्या? और अंडे कैसा? ठीक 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 है, कट करिए एक बारीक बारीक बारीक, एकदम बारीक बारीक। हाँ राइट राइट, हाँ राइट। अंडे 75 रुपीज़ है क्या? हाँ, थोड़ा बारीक बारीक है। घर में जाके काटने के लिए मुझे चांस नहीं देना। देखिए आपका जो बनाने में हमें अच्छा रहता है, देखिए इतना दूर होने के बाद भी आपके पास आया।